नमस्कार, मैं आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर रूपका चौधरी। आज हम लेके आए एक नया आयुर्वेदिक उत्पाद जिसका कफ सिरप। यह सिरप प्रकार की आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलकर बनाई गई, जिसके अंदर अड़ूसा, कंठखारी, हल्दी, नागरमोथा, संगी इत्यादि आयुर्वेदिक डालकर बनाई गई है। यह सिरप शरीर के अंदर सांस फूलना के अंदर बलगम का इकट्ठा होना, गले के अंदर भारीपन महसूस होना, खांसी और श्वास संबंधी समस्याओं के अंदर यह बहुत ही लाभ। इस दवा का आप प्रयोग करके श्वास संबंधी जिसे आप निजात पा सकते हैं।